Assalamu alaikum, everybody. Welcome to episode 13 on After Hours with Mushk. We have come a long way, haven't we? So I would just quickly like to thank all of you, first of all, jo log har roz aate hain and they're showing so much love and they're showing so much support. So thank you so much, everybody. Aaj ke hamare guest is a very, very famous name. His name's Yasir Hussain. He's worked on the screen, off the screen, on stage, off stage. He is multi-talented and he is our special guest for today. So let me quickly see if Yasir's online so that I can add him to our conversation. I'm going to quickly check. Yasir, he is not online, but I hope he'll come online soon. Yasir, if you can hear me, just add yourself to the chat so that I can add you. And thank you so much, everybody, for sending in so many messages of support and such nice compliments. It's really, really encouraging. And thank you for all of your positivity. I don't think Yasir is online yet. I'm waiting for him to send in his request. So, 13 episodes ho gaye hain. And we are done with people from music, fashion, Arab Aista. I also want to expand and talk to people who are social workers, people who are working behind the camera, like art directors, photographers, and inshallah, as we progress forward, we will move in that direction. I don't think Yasir is online yet. Yasir, if you can hear me, can you just add yourself or send me a request on the live video taki main aapko add kar lu jaldi se. Okay, I'll just wait for him to come in. Oh, and he's online. Let me add him really, really quickly. So Yasir's here. I'm gonna jaldi se Yasir ko add kar leti hun so that we can talk to him about his life, about what he's been doing during the lockdown, and really quickly. And we are connecting to him, and let's see what Yasir has to tell us, and let's see how episode 13 goes. And he's here. Hi Yasir. Hi Mushk, kaise hain? Main bilkul theek, aap kaise hain? First class. Pehle to aap mujhe bataye ki aap kya kar rahe hain lockdown mein. I think ab teesra hafta chal raha hai lockdown ka. मेरा तो चौथा चल रहा है क्योंकि मैं अमूमन भी घर में ही रहता हूँ, तो मैं पहले से ही घर में था. और एक बहुत ही हेक्टिक शूट खत्म की थी फिल्म की, डे एंड नाइट थी वो, क्योंकि हॉरर फिल्म थी तो वो रातों को ज्यादा काम था. तो वो जब खत्म हुई तो फिर एक हफ्ते का ब्रेक लिया, उसमें घर रहे, तो इतने अरसे में कोरोना आ गया. मैं सिर्फ ये सोच रही हूँ कि इतना सारा आपका काम चल रहा है. यू आल्सो, फर्स्ट ऑफ ऑल, कांग्रेचुलेशंस ऑन गेटिंग मैरिड. यू नो, शादी हुई है और काम भी चल रहा है, अचानक से सब कुछ बिल्कुल स्टैंड स्टिल पर आ गया. नहीं, हमारी तो शादी को अब काफी टाइम हो गया, 3-4 महीने हो गए, लेकिन जिनकी अभी रिसेंटली शादी हुई है उनके लिए थोड़ा सा मेरे ख्याल में डिफिकल्ट टाइम होगा. इनफैक्ट डिफिकल्ट तो अच्छा टाइम होगा, जिनकी शादियां अभी आगे होने वाली थी और वो रुक गई हैं, तो वो ज्यादा मसला होगा कि उनकी सब तैयारियां हुई हुई हैं और शादी नहीं हो पा रही. तो अच्छा ये है कि मैं थोड़ा गुड लक समझता हूँ इसे कि सब कुछ पहले ही हो गया. लेकिन काम का ये है कि सबका ही काम रुका हुआ है, तो कुछ अजीब नहीं लगता. ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपका काम रुका हुआ है. सही बात है. तो यासिर, अभी आई वाज जस्ट इंट्रोड्यूसिंग यू टू आवर व्यूअर्स, और मैं, इट्स सो नाइस कि आपने, मतलब कैमरे के सामने, कैमरे के पीछे, यू वर्क विद डायरेक्टर्स, यू डन थिएटर, टीवी स्क्रीन, मूवी स्क्रीन, सिनेमाज, मतलब हर चीज कवर हुई हुई है, होस्टिंग. सो टेल मी, आपको काफी टाइम हो गया इस इंडस्ट्री में, व्हेन डिड यू नो कि मुझे इस डायरेक्शन में जाना है? मैंने जी थिएटर से स्टार्ट किया था कुछ 12-13 साल पहले, इस्लामाबाद से, और फिर लाहौर में कुछ थिएटर किया, और फिर हम कराची आ गए. तो कराची में अनवर साहब ने थिएटर शुरू किया था और कॉपी कैट्स था, तो उनके साथ मैंने थिएटर शुरू किया, और फिर थिएटर के बाद फिल्म की, और उसके बाद ड्रामा किया. वेरी नाइस. एंड व्हाट इज, मतलब सबसे ज्यादा फेवरेट मीडियम कौन सा एक्सप्रेशन का, बिहाइंड द कैमरा, थिएटर? अब
आप मॉडल है ना, तो आप चाहे फिल्म भी कर लेंगी ना, तो आपका फर्स्ट लव तो रैम ही रहेगा. जो आपको जो मजा आएगा ना रैम पे चलने में, वो कहीं और नहीं आएगा. तो थिएटर जब आप कर लेते हैं ना, तो सारे मीडियम उसके आगे छोटे इस तरह हो जाते हैं कि एक तो वो लाइव है, दूसरा आप किसी लम्हे भी किसी की आंख से बचे हुए नहीं है, तो जरा मुश्किल है. फिर सब कुछ लाइव हो रहा है, तो आपको सब कुछ याद करना है. ऐसा नहीं है कि दो लाइनें याद की, एक्शन बोला, कट बोला, तो आप हट गए वहां से. तो वो सिलसिला अगर नहीं किसी है. ने फिर कुछ गलती लोग कर दी तो टिकट वही इम्प्रोवाइज। हाँ जी, इम्प्रोवाइज करने की जरूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि गलती होती नहीं है. अमूमन आप इतना ज्यादा प्रिपेयर्ड होते हैं कि नहीं गलती होती. आप कितनी दफा गिरी है रैंप पे? एक दफा भी नहीं एक ये दफा भी लास्ट में प्रैक्टिस नहीं होती है जिनको, तो फिर उनकी गलती कर दी. तो कभी अगर पैर ऐसे लड़खड़ा भी जाए तो आप कवर अप कर लेते हैं, तो इतना ही होता है बस. वो फिर ज्यादा गलतियों की गुंजाइश रहती नहीं है अगर आपको काम आता हो तो. मैंने एक्चुअली एक प्ले किया था कराची आर्ट्स काउंसिल में। जब मैंने मॉडलिंग से पहले आई वाज डूइंग दिस प्ले कॉल्ड रिहर्सल, वो एक नापा के ग्रेजुएट है मीसम नकवी। तो मॉडलिंग से पहले मैंने भी आर्ट्स काउंसिल में एक प्ले किया था, उसका नाम था रिहर्सल। और फिर वो हम लोगों ने कराची में किया, फिर हम लोगों ने लाहौर में किया, इस्लामाबाद में किया। एंड मुझे बहुत याद आता है, मुझे मैं क्योंकि सबको यही बताती हूँ कि एक एक्टर को या किसी भी आर्टिस्ट को जब आप स्टेज पे जाते हैं और आपके सामने पूरा ऑडिटोरियम भरा हुआ होता है, वो फीलिंग ही कुछ और होती है। बिल्कुल होती है. और मीसम का आपने नाम लिया, बहुत ही अच्छा एक्टर है मीसम. मीसम बस डायरेक्शन और राइटिंग वाइटिंग में आ गया, लेकिन मीसम खुद एक बहुत अच्छा एक्टर है. आई नो, मैं उसको जानता हूँ. आई एम श्योर अच्छा ड्रामा होगा वो. मैं तो देखा नहीं, लेकिन अच्छा जरूर होगा. तीन शहरों थैंक में हुआ यू। है. हाँ, हम लोगों का एक साल तक चला था वो बहुत पूरा, पहुंची हुई है लेकिन यार. हाँ मैंने कहा आप तो खुद बहुत पहुंची हुई एक्टर है. नहीं भाई, अभी तो आई एम ट्राइंग टू फोकस ऑन मॉडलिंग, लेकिन वैसे थिएटर बहुत याद आता है। सो यासिर, आपने जो थिएटर किया है, यू डन इट विद द बेस्ट ऑफ द बेस्ट अनवर मकसूद। आपने एक नई दो नई तीन प्लेस किए हैं, मुझे बताएं नहीं, मैंने थिएटर के अनवर साहब बारे के में मुझे साथ बताएं। अनवर के तकरीबन सारे ही प्लेस किए हैं. अनवर साहब के मैंने एक एक या दो ड्रामे अनवर साहब के साथ नहीं किए, बाकी वो भी मेरी मसरूफियत थी फिल्म में. वरना मैंने अनवर साहब के सारे ड्रामे किए हैं. 14½ अगस्त, 14½ अगस्त और हाफ प्लेट, आंगन टेढ़ा, नाच ना जाने और हाँ यही यही ड्रामे थे. सियाचिन था उसमें, छोटा सा एक कुछ दिन का कैरेक्टर था. वो भी कोई एक्टर बीमार था उसके उसकी वजह से. तो अनवर साहब के तकरीबन सारे ड्रामों में मैं किसी ना किसी तरह से उनका पार्ट रहा हूँ. लेकिन थिएटर बहुत मजे की चीज़ है जी. अनवर साहब के साथ ज्यादा मजा इसलिए आता है कि स्क्रिप्ट बहुत अच्छा होता है. अगर आपके भी कपड़े बुरे हों तो आपको चलने में मजा नहीं आएगा, ना शूट में मजा आएगा. तो कपड़े अगर अच्छे हों आपके पास, मॉडल के पास, तो फिर उसका कॉन्फिडेंस कहीं और चला जाता है. ऐसी एक्टर के पास अगर स्क्रिप्ट और राइट डायरेक्टर अच्छा हो तो फिर उसका एक और ही लेवल का होता है कॉन्फिडेंस. और थिएटर तो गेम ही कॉन्फिडेंस की. अगर आप जरा सा भी कॉन्फिडेंस शेक हो जाए आपका, तो आप परफॉर्म नहीं कर सकते उस तरह. यासिर, तो ये लेकिन है सिलसिला. मैं एक चीज से पूछना चाहूंगी आपसे, आपको क्या लगता है कि क्या थिएटर की अभी तक अभी भी वही वैल्यू है जो हम लोगों को लगता है कि होनी चाहिए? लोग स्क्रीन से अभी तक थिएटर पे शिफ्ट मतलब नहीं है, थिएटर के बारे में लोगों को उस तरह एजुकेशन ही नहीं है। देखें, थिएटर कभी भी मासेस का मीडियम रहा ही नहीं है. थिएटर मासेस का मीडियम सिर्फ उन जगहों पे है जहाँ जहाँ वो वाला थिएटर होता है. जैसे लाहौर में जो थिएटर होता है जुगत का, तो वो मासेस का मीडियम इस तरह हो सकता है कि वो उसमें जो टिकट प्राइस है वो ऐसे डिस्ट्रीब्यूट होती है कि जो पीछे वाली सीट्स हैं वो 300 रुपए हैं, उससे आगे 500, उससे आगे 1000, उससे आगे 1500, ऐसे. तो मासेस उसे एंटरटेन हो जाती है. लेकिन जो आप बात करें अमेरिका या इंग्लैंड में जो थिएटर होता है, तो वो तो वहां पे भी सिर्फ क्लासेस ही देख सकती हैं. अभी मैंने लास्ट प्ले देखा था अमेरिका में, न्यूयॉर्क में हमने देखा था, लायन किंग देखा था. तो उसकी $120 की टिकट थी, जो तकरीबन पाकिस्तानी 18-20 हजार रुपए बनते हैं. हाँ, 20,000 तो वो अमेरिका में रहने वाले बंदे के लिए भी $120 छोटी रकम नहीं है. बिल्कुल. तो आप घर से कैब पर आए, $20-25 लगा के $10-12-15 का खाना खाएं और ये प्ले देखें, तो $150-$200 अगर आप खर्च कर रहे हैं चीज पर, तो ये बहुत महंगी है. अगर आप $10 में
फिल्म की टिकट मिल जाती है आपको सिनेमा में. बिल्कुल, थिएटर हर जगह ही महंगा मीडियम है और उसे करना थोड़ा सा मुश्किल है कि आपको 6 महीने रिहर्सल करनी है, 3 महीने रिहर्सल करनी है, तो वो रिहर्सल का टाइम भी जो है एक्टर बिजी है और उसके बाद परफॉर्मेंसेज और फिर उसका सेट्स और कॉस्ट्यूम इतने महंगे हो जाते हैं कि वो जितने भी पैसे आप कमा लें वो सब उसके अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है. प्रोड्यूसर को शायद थोड़ा बहुत फायदा हो जाता हो लेकिन बाकियों तो किसी को इतना ऐसा फायदा नहीं होता. तो थिएटर जब तक गवर्नमेंट हाथ नहीं रखेगी थिएटर पे, थिएटर कोई ऐसी चीज नहीं बन सकता कभी भी. हाँ, और मुझे लगता है कि लोग जब सोचते हैं कि एक्टिंग के बारे में तो उनको लगता है कि बस पहला गिग होगा और फॉरेन फेम मिल जाएगा, फॉरेन पैसे मिल जाएंगे, एंड इट्स रियली नॉट लाइक दैट. मतलब खासतौर पे थिएटर के साथ वो तो एक प्रॉपर एक जर्नी है, आई एम श्योर. थिएटर भी कोई भी चीज में ऐसे जैसे इमरान अशरफ है, वो कितना अच्छा एक्टर है. वो मैं उनको जब देख रहा हूँ उनका ये सफर, काफी पहले से वो एक्टिंग कर रहे हैं और बहुत सारे वो ड्रामे कर चुके हैं और अब आके उनको वो फेम मिला है जो वो डिजर्व करते हैं. बिल्कुल, तो वो लोगों को लगता है कि यार वो 2-3 ड्रामे किए हैं और देखो कितना फेम मिल गया. तो ऐसा होता नहीं है, आपकी जर्नी बड़ी पुरानी होती है. बहुत कम लोग होते हैं ऐसे जो आते हैं और लकीली उनको फॉरन ही फेम मिल जाता है. और यासर, थिएटर के अलावा यू वर्क विद वजाहत रऊफ, यू वर्क वेरी क्लोजली विद हिम बिहाइंड द स्क्रीन एंड आल्सो इन फ्रंट ऑफ द स्क्रीन, इन फ्रंट ऑफ द कैमरा. तो मुझे टेल मी अबाउट योर एक्सपीरियंस व्हेन इट कम्स टू मूवीज. वजाहत के साथ फिल्म जो है वो हमने शुरू की थी. वजाहत की भी पहली फिल्म थी, मेरी भी पहली फिल्म थी और आइडिया वजाहत का ही था और हमने लिखी और उसके बाद उसकी हम शूट पर चले गए फिर दूसरी फिल्म की. तो वजाहत के साथ तो बिल्कुल घर जैसी बात है. अभी भी वजाहत की एक फिल्म मैं लिख रहा हूँ, वो जरा थोड़ा सा डिले आ गया उसके अंदर मेरी शादी की वजह से भी. फिर अब तो कोरोना की वजह से शूट ही बंद हो गया. तो वो एक फिल्म मैं लिख रहा हूँ वजाहत की अभी. तो वजाहत का तो बड़ा घर वाला सीन है और काम करने में भी मजा आता है. वजाहत के साथ शूट करना बड़ा आसान होता है. जैसे आप जानते हैं फनी इंसान है बहुत ज्यादा, हम दोनों बड़ा अच्छा हमारा मैच हो जाता है. तो दोस्ती भी बहुत ज्यादा है, शाजिया से भी बहुत दोस्ती है, आशिर से भी बहुत दोस्ती है, नायल से भी, इवन वजाहत के ससुर से भी मेरी दोस्ती है. तो हम पूरी फैमिली एक तरह से एक दूसरे को जानते हैं और उसके साथ तो बहुत आसान है काम करना और शायद आगे भी बहुत ज्यादा काम करेंगे हम इंशाल्लाह. अभी हालात और अभी आई बाकायदा होस्ट बन के उभरेगी क्वारंटीन के बाद. पता है, दिस इज जस्ट समथिंग जो मैं अभी अपने फ्री टाइम में कर रही हूँ. आई एम वेरी पैशनेट अबाउट मॉडलिंग और अभी तो मैंने शुरू किया मॉडलिंग, तो आई वुड नॉट वांट टू टेक होस्टिंग अप परमानेंटली. लेकिन स्पीकिंग ऑफ होस्टिंग, आप तो खुद यू आर एन एक्सेलेंट एक्सेलेंट होस्ट. यू होस्टेड कितने मल्टीपल अवार्ड्स, यू ऑल्सो गॉट द अवार्ड फॉर द बेस्ट होस्ट एट द आईपा अवार्ड्स. तो मुझे बताएं, वेयर डज योर लव फॉर होस्टिंग कम फ्रॉम? बिकॉज आई नो यू आर वेरी फनी, आई नो आप, यू नो, एक जो आपका होता है, यू आर वेरी कैंडिड विद पीपल. सो टेल मी अबाउट योर होस्टिंग एक्सपीरियंसेस. मैं जब कराची आया था तो उससे पहले मैं इस्लामाबाद में एक चैनल था K2, उस पे होस्ट कर रहा था मैं. तो मैंने कुछ 3-4 महीने वहां पे किया होस्टिंग. तो मुझे आग टीवी एक होता था जियो चैनल, तो उस पे कॉल आई और मुझे एज होस्ट उन लोगों ने बुला लिया. तो मैंने वहां पे कोई 1-1.5 साल होस्टिंग की. उसके बाद मैं थिएटर दोबारा शुरू किया, फिर फिल्म, फिर टीवी और उसके बाद दोबारा मुझे होस्टिंग का मौका मिला. तो होस्टिंग पहले से मैं कर रहा था लेकिन जो सेकंड टाइम मुझे चांस मिला वो फ्री अल्ताफ ने मुझे लक्स के लिए एज होस्ट. हाँ, तो वहां से फिर मैंने अवार्ड्स की होस्टिंग की और उसके बाद एक शो किया मैंने हम टीवी के साथ जो बहुत अच्छा चला और वो हम टीवी ने बड़ा अच्छा उसको बनाया, बहुत अच्छा था. मेरी टीम बहुत अच्छी थी और गेस्ट बहुत अच्छे थे. मेरे जो राइटर्स थे उस शो के, द आफ्टरनून शो के, यासिर और उमर, वो बहुत अच्छे थे. तो वो असल में होता ही है कि आप सारा क्रेडिट खुद ले जाते हैं कि वो लोगों को तो देखने को मिलता है कि यासिर हुसैन बैठा हुआ है साथ में, माहिरा खान है या सनम सईद है या शोएब अख्तर बैठे हुए हैं या वसीम अक्रम है. तो वो असल में पूरी टीम जो होती है वो बड़ी इम्पोर्टेंट होती है. हमारा जो डायरेक्टर था कलीम और असद और हमारी जो हेड थी मैमुना, ये सब लोगों का इतना ज्यादा इनपुट होता था कि शो से पहले हम सबका बैठना, शो के बाद हम सबका बैठना, उन लोगों का सेट पे आना,
जो कि हमें लगता है जरूरी नहीं होता. फिर हमारे जो राइटर्स थे वो शो से पहले मेरे घर आया करते थे, मुझे स्क्रिप्ट सुनाते थे, फिर उसमें मुझे चेंजेस करते थे, फिर वहां जाके मुझे स्क्रिप्ट याद कराते थे. तो वो बड़ा बहुत ज्यादा काम था लोगों का उसके अंदर. जो हमारे म्यूजिशियंस वहां पे होते थे, वो जो दो बच्चियां छोटी गाना गाती थी, और हर वीक एक नया सिंगर आता था, तो मैं अंदाजा लगाता हूँ तो कितने ज्यादा लोग थे जो उसके साथ जुड़े हुए थे. और देखने लोग कहते हैं वो आपका शो मुझे बहुत पसंद है, वो कहते हैं आपका शो, तो मैं सोचता हूँ कि मेरा तो उसमें सिर्फ इतना सा ही कॉन्ट्रीब्यूशन था कि मैं शो के टाइम पे पहुंच जाता था, मेकअप करा के बैठ जाता था और वो दिए हुए जुमले पूछ लेता था लोगों से. बाकी तो सारा काम लोगों का था उसके अंदर, मेरा तो कोई ऐसा काम नहीं था उसके अंदर. यासिर, बट मुझे लगता है कि जहाँ क्रेडिट ड्यू है वहाँ देना चाहिए. आई थिंक होस्टिंग में बहुत टाइम बाद एक यू नो यू हैव दिस क्वर्की, वेरी कैंडिड, बहुत फ्रैंक किस्म की एक पर्सनैलिटी, यू नो हु इज अनअफ्रेड. मतलब जिस तरह की आपकी पर्सनैलिटी है, बहुत सारे लोग यू नो थोड़ा सा फिल्टर रखते हैं, थोड़ा सा डरते हैं. सो आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम यू हैव समबडी हु इज very real on camera, warna you know log thoda sa hold back karte hain. So I think that's also one of your best qualities for whatever career. ab log zyada ab kahan koi hold back kar raha hai. Sameena ji to har cheez puch leti hain, so hold back to koi nahi kuch kar raha. Mera nahi khayal aisa kuch hai, mera shayad sirf andaaz thoda sa mukhtalif hai. Frank jo aapne kaha wo shayad zyada behtar word hoga, mera thoda friendly hota hai zyada. बाकी तो हर होस्ट ही सब कुछ पूछ लेता है. मैं तो वसीम बदामी के भी शो पे गया, वो भी सब कुछ पूछ लेते हैं. समीना पीरजादा जी का शो मैं देखता हूँ, वो भी सब कुछ पूछ लेती हैं. एहसन खान का मैं शो देखता हूँ, वो भी सब कुछ पूछ रहे हैं. तो हर होस्ट सब कुछ पूछ लेता है, यहाँ तो कोई भी होल्ड बैक तो नहीं करता. मेरे ख्याल में अंदाज की जहां तक बात है ना, मैं सवाल ऐसा पूछता नहीं हूँ क्योंकि मैं दिल से सवाल पूछना ही नहीं चाहता. हमारा जो शो भी था उसमें भी हम राइटर्स जब मिलके बैठते थे तो वो मैं यही उनसे भी यही बात हुई थी कि यार हम सवाल जवाब नहीं करेंगे. मुझे नहीं जानना कि कोई जब इंडस्ट्री में आया तो उसके हालात कैसे थे, मुझे नहीं जानना, ना किसी को जानना है. लोगों को तो आज की बात करनी है, जो जो मोमेंट है उसमें रह के कुछ हमें जानना है उस एक्टर के बारे में. बाकी तो मुझे तो वो सवाल भी नहीं अच्छे लगते कि इसको एक्टिंग के उस पर रेट करें या नो वो होता है बेस्ट कोवर्कर, बेस्ट एक्टर, बेस्ट राइटर, जो रेटिंग्स होती है. हाँ, मैं हमेशा इस पे फंसता हूँ कि जब मुझे कोई पूछता है कि यार ये इन तीन में से बताएं सबसे अच्छी एक्ट्रेस कौन है, तो मैं सोचता हूँ कि आप मुझे बताएं हमारे इसमें इस वक्त एक्ट्रेसेस हो या एक्टर हो, मतलब सबा कमर और इकरा और सज्जल और इवन सबूर और सोनिया हुसैन, ये सब लोग इनमें से कौन बुरी एक्टर है? मुझे आयजा कौन सी एक एक्टर जो आप कहेंगे यार ये प्यारी नहीं है या ये बुरी है या अच्छी एक्टिंग नहीं करती? इतनी तो सारी अच्छी एक्ट्रेस, आप किसका नाम लेंगे इनमें से? तो फंसाने वाली बात है सीधी सीधी, और फजूल ही सवाल है. ये सवाल हट जाने चाहिए, ये उस बिल्कुल हट जाने चाहिए. आई एग्री विद यू. मतलब जैसे अभी इंडिया में जितनी एक्ट्रेसेस हैं आप गिने तो बहुत कम अच्छी एक्ट्रेसेस है, बाकी सब ऐसे ही है. बस कोई दिखने में अच्छी है तो कोई डांस अच्छा करती है तो किसी की हाँ डायलॉग डिलीवरी भी बेहतर है, वरना हमारे यहाँ तो एक से बढ़कर एक एक्टर्स और एक्ट्रेसेस है. एक्टर भी अदाकार भी कितने अच्छे अच्छे हैं हमारे पास. तो ये हमारी इंडस्ट्री के लिए सवाल ही नहीं है मेरे ख्याल, ये चेंज हो जाना चाहिए ट्रेंड. और ये यू आर एब्सोल्युटली राइट, ये हर इंटरव्यू में वो पूछते हैं, आप ना बताएं सबसे ज्यादा मजा आपको किसके साथ आता है, सबसे ज्यादा क्लोज आप किसके साथ हैं. एंड इट्स वैसे हाँ नहीं पूछना चाहिए, बिल्कुल सही कह रहे हैं. आप जिस सेट पे होते हैं, कभी मैं कहूंगा कि यार सोनिया के साथ मैंने ड्रामा किया तो हमारी लड़ाई हो गई और मैं तो उसको देखना पसंद नहीं करता, ऐसे थोड़ी होगा. आप ना वैसे तो वैसे बहुत चीज दोस्त है सोनिया, लेकिन हम अमूमन यही होता है कि सेट पे आप कहाँ और किसी से लड़ते हैं, अच्छा ही आप वक्त गुजारते हैं, सुबह अच्छे मूड में आते हैं, शाम को अच्छे मूड में वापस जाते हैं, तो कभी होता नहीं ऐसा. तो ये सवाल ही पे तो कैसा है कि आप बताएं किसके साथ आपकी ज्यादा बनती है. भाई सभी एक्टर्स सबकी आपस में बनती है, तो कुछ सवाल तो बिल्कुल होस्ट को अब काट देने चाहिए, वो वक्त आ गया कि आप मूव ऑन कर जाना चाहिए सवालों. I think so too. I think कंट्रोवर्सी अगर किसी की हो गई है ना गलती से, तो वो आप एक ही शो पे दो दफा चले जाए ना, वो दो दफा वही सवाल पूछेगा कि तीन साल पहले जो एक बात हुई थी उसके बारे में आप क्या कहेंगे. और मैं ये कहने वाली थी यासिर, यू आर नो मतलब आप यू नो अबाउट कंट्रोवर्सीज एंड आई एम श्योर आपसे बहुत सारे सवाल लोग इस तरह पूछते होंगे. एंड मतलब इंसान कितनी दफा बोले कि आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट इट, लोग रिस्पेक्ट करते हैं. कॉन्ट्रोवर्सीज तो पॉलिटिशियंस की बहुत ज्यादा होती है,
मतलब मेरी जिंदगी में दो दफा हुई होगी, आपकी जिंदगी में एक दफा, पॉलिटिशियंस की जिंदगी में हर तीसरे हफ्ते एक हो रही होती है, आपको याद भी नहीं है किसकी कितनी ज्यादा कॉन्ट्रोवर्सीज है। और एक्टर्स के साथ तो कॉन्ट्रोवर्सीज हमेशा जुड़ी रहती है, तो आप पूरी जिंदगी थोड़ी उनको याद करते रहते तो वो तो उससे तो आगे बढ़ जाना चाहिए। और दूसरा, हमारे यहाँ तो हमारी तो क्या कॉन्ट्रोवर्सीज है, सोशल मीडिया पे कोई लोग जो बिल्कुल फारिग है, उनके पास काम नहीं है, और वो अगर कुछ कमेंट्स कर देते हैं तो उनका क्या बुरा मनाना और क्या इतना सोचना उसको दिल पे लेना। मैं तो बहुत इस तरह का इंसान हूँ कि मैं अगर ये सारी बातें दिल पे लूँ तो मेरा तो कॉमेडी और वेट ही मर जाए, जरूरत भी नहीं है किसी को इतनी इम्पोर्टेंस देने की। नहीं, सही बात है, बिल्कुल सही बात है। एंड आई थिंक इट्स गुड, मतलब आप यू बी स्पेशली फॉर एक्टर्स, आई अग्री, सबसे ज्यादा एक्टर्स को और इवन फैशन इंडस्ट्री में भी इस तरह के कपड़े क्यों पहन लिए, उसके साथ तस्वीर ऐसी क्यों खिंचवा ली, एंड आई एम श्योर एक्टर्स को भी यही इसी तरह का क्रिटिसिज्म मिलता है। और आप नहीं कर सकते भाई, आप अटेंशन दे ही नहीं सकते इस तरह के। आप अगर हॉलीवुड में भी जाए ना तो वहां पे भी ज्यादातर एक्टर्स जो नंबर वन अच्छा एक्टर होगा, नंबर टू उसकी कॉन्ट्रोवर्सी ज्यादा होंगी, तो वो शायद ज्यादा अरसे भी चलेगा और वो नजर भी ज्यादा आता है, क्योंकि कॉन्ट्रोवर्सी को जानबूझ के थोड़ी करते हैं आप। वो तो जाहिर है, आप एक दुनिया में रहते हैं, एक जगह पे हैं, वहां पे कोई सवाल पूछा जाता है, आप कोई जवाब दे देते हैं, तो उससे कॉन्ट्रोवर्सी बन जाती है। ओ, इन्होंने उसके बारे में ये कह दिया, उससे पूछा गया तो उससे कह दिया, नहीं कहते वो ना कहता, तो इसमें कोई बुरी बात तो नहीं है ऐसी। और मेरे बारे में कई लोग कई बातें कहते हैं, ऑन स्क्रीन कहते हैं, मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगता। उसकी वजह यह है कि वो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, और हर इंसान का एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है और होना भी चाहिए। अगर आपका कोई पॉइंट ऑफ व्यू है ही नहीं तो आप तो रोबोट है, आप तो रोबोट है, आपने जो फीड किया गया आपने वो कर दिया। आपका अपना भी तो एक होगा ना, कि मैं आपसे कहूँ यार आपको रेड कलर पसंद है या येलो, तो आप कहेंगे जी मुझे येलो मुझे नहीं पसंद, ऐसे ही होगा ना। आप ये तो कहेंगे येलो गंदा है, येलो गंदा नहीं है, बस येलो आपको पसंद नहीं है, और ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, ये आपका, आप ऐसा समझती हैं, ऐसा सोचती हैं। तो मैं उससे आपको ना जज करना चाहिए मुझे, ना मुझे कहना चाहिए कि वाकई येलो बुरा है, ना मुझे कहना चाहिए कि अब येलो, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, यहाँ पे तो लोगों का नाम जोड़ते हैं ना साथ, कि वो उसने कह दिया जो मुझे पसंद नहीं है, तो होता है मुझे कई एक्टर नहीं पसंद, तो मैं दिल में रख के क्या करूँ, मुझे पूछेगा मैं कहूँगा आप इसे नहीं पसंद, किसी को मैं नहीं पसंद, किसी को क्या, हजारों लोगों को मैं नहीं पसंद, वो कहते हैं भाई नहीं पसंद, मैं कहता हूँ भाई कोई बात नहीं, तो इसमें तो कोई बुरी बात नहीं, कोई बड़ी बात नहीं। इट्स गुड दैट आप इतने पॉजिटिव हैं सब चीजों के बारे में। यासिर, आपने जब कॉन्वर्सेशन स्टार्ट की थी तो आप मुझे बता रहे थे यू वर वर्किंग ऑन अ हॉरर कॉमेडी। यस, आई डोंट थिंक इस जॉनर का अभी तक इंट्रोडक्शन हुआ है पाकिस्तान में। अभी तक तो पाकिस्तान में कोई फिल्म नहीं आई है हॉरर कॉमेडी। देखें आगे, मैंने सुना है कि और भी फिल्में बन रही है, क्योंकि वो अभी काफी हिट जॉनर चल रहा है इंटरनेशनली भी, कि हॉरर और कॉमेडी का मिक्सर। हॉलीवुड में तो बहुत पहले से हो रहा है ये काम, आई थिंक इंडिया में भी इस तरह की फिल्में बन चुकी हैं, पाकिस्तान में अब शुरू हुआ है, क्योंकि जाहिर फिल्म इंडस्ट्री हमारी कंपैरेटिवली न्यू है, तो उसमें फिर हर जॉनर नया नया ही आएगा। तो अच्छा मजे का एक्सपीरियंस था इसमें। आदि अदील है मेरे साथ, जो उनको आप एक बड़े मशहूर सिटकॉम में भी देख रहे हैं, और फैसल कुरैशी के शो में भी बहुत अच्छा होस्ट करते हैं, तो वो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा रिसेंट। एक बिल्कुल ही नया जॉनर था कॉमेडी और हॉरर का, कि आप डर भी रहे हैं, आपको डर भी लग रहा है, और आप हंसा भी रहे हैं और हंस भी रहे हैं, हमें खुद भी डर लगता था कभी कभी ऐसे होते थे। तो फिर जहाँ हम शूट कर रहे थे वो जगह भी थोड़ी हॉन्टेड थी, तो हाँ जी असली में हॉन्टेड थी, और सारी शूट्स रात की थी, तो बस ऐसा था कि आप कमरे में बैठे थे, बाहर बाहर घूम नहीं सकते थे, कि डर लगता था यार कुछ चीज इधर चिपक जाए। तो अच्छा मजे का एक्सपीरियंस था, हेक्टिक था बहुत ज्यादा, नॉन स्टॉप चल रही थी शूट, छुट्टियां उसमें कोई नहीं थी, और अच्छा हुआ नहीं थी अगर छुट्टी तो वो उसका एंड फिल्म का इसमें कोरोना की वजह से रुक जाता शायद, तो वो अच्छा कंप्लीट हो गया, वो पोस्ट पे फिल्म हालात बेहतर होंगे। I'm very excited about this. क्योंकि एक आपने ये बात बता दी अभी कि वो एक एक्चुअल हॉन्टेड जगह पे शूट हुई थी, तो that is exciting. और दूसरा, because इस तरह का genre अभी तक किसी ने introduce नहीं किया, so this is exciting. And कब तक ये, when is it going to come out? आप कोरोना का वैक्सीन बना लेंगे, हम फौरन निकाल लेंगे। अच्छा, तो मतलब after the lockdown, inshallah.
इंशाल्लाह इंशाल्लाह खत्म हो जाए सारी चीजें. बहुत सारी बड़ी बड़ी फिल्म रुकी हुई है यार. मौला जट आ रही है और ईद के जो टिकटन आ सारे रही है रिलीजेस और थे। लंदन नहीं जाऊंगी नहीं जाऊंगा और इतनी इतनी बड़ी फिल्म्स हैं तो वो सब मेरे ख्याल में तो कंप्लीट हो चुकी हैं. वो सिर्फ इसीलिए रुकी हुई है कि सिनेमा स्कूल है. सो यासिर, ऑब्वियसली आपने इतने सारी चीजें की हैं, अगर आप कोई एक चीज चूज कर पाते बिटवीन होस्टिंग, वर्किंग बिहाइंड द कैमरा, एक्टिंग, व्हाट वुड यू चूज लाइक फुल टाइम? पता है डिपेंड करता है. जैसे आप आज मुझसे पूछेंगे ना मेरा फेवरेट गाना कौन सा है तो शायद वो कल मैं वो नहीं बताऊंगा क्योंकि आपका कोई एक ही हाँ फेवरेट गाना नहीं होता जो आप रोज उठ के सुनते हैं रिलीजियसली. ऐसा तो नहीं होता. तो ये मूड के जैसे आज मुझे लगता है अभी हमने होस्टिंग की इतनी बात की है तो मुझे लगता है हाँ होस्टिंग में मुझे बहुत मजा आया. मेरा जो शो था दी आफ्टरनून शो उस वो करने में मुझे बहुत हाँ मजा आया. असल में मुझे हाँ नए लोगों से बात करने का भी मजा आता है. फिर उसमें कई ऐसे लोग थे जिनसे मैंने कभी पहले बात नहीं की थी जैसे वसीम भाई थे या शुएब अख्तर थे या और भी कई एक्टर्स ऐसे थे जिनके साथ मेरा पहले कभी कोई ऐसे बॉन्डिंग नहीं थी तो उनके साथ मुझे गप लगा के बहुत मजा आया. तो वो अच्छा एक्सपीरियंस था मेरा बहुत. मुझे बहुत मजा आया होस्टिंग करने में उस शो की. तो वो एक अच्छा नाइस। एक्सपीरियंस रहा मेरा रिसेंट टाइम्स में. बाकी ये फिल्म हॉरर कॉमेडी फिल्म का मुझे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस लगा. मूवी ना एक और चीज़ है आप कुछ भी कर लें थिएटर आपको याद आता है कि यार बहुत अच्छी चीज़ है लेकिन थिएटर से आपको डर लगता है कि वो जो टाइम है ना 3 महीने एक ही चीज रोज करना और उसके और बाद फिर 6 महीने उसको परफॉर्म करना तो आप एक ही चीज में होते हैं. तो फिर उसके फिल्म साथ एक एक ऐसा मेथड मीडियम है एक्टिंग जो वाला पूरा पीरियड होता है आपका। बिल्कुल तो फिल्म एक ऐसा मीडियम है जो जो बड़ी स्क्रीन है उसमें थिएटर का मजा आता है. लोग टिकट खरीद के आते हैं पर्दे पे देखते हैं तो वो एक मजेदार एक्सपीरियंस है. मेरे लिए फिल्म आई थिंक नंबर वन रहेगा. ग्रेट। और फिर जो फिल्म का एक एक्सपोजर होता है, आई डोंट थिंक वो अभी तक फिल्म और ड्रामों का वो अभी तक थिएटर के थ्रू लोगों को मिल पाया पाकिस्तान है। में तो उल्टा है. पाकिस्तान में ड्रामे का एक्सपोजर ज्यादा होता है. फिल्म का हाँ इतना फिल्म का अच्छा एक्सपोजर भी ओके आपको तब आपका एक्सपोजर बड़ा होता है जब वो फिल्म टीवी पे लगती है तो अच्छा ज्यादा लोग हाँ आई उठा के डिडंट नो देखते दिस। हैं क्योंकि आपकी फिल्म अगर फर्ज करें 20 करोड़ रुपए भी कमाती है तो चंद लाख लोग देखते हैं उसे इसका मतलब. और जब वो टीवी पे चलती है तो करोड़ों लोग देख रहे होते हैं उसे. ढाई बिल्कुल 3 4 5 करोड़ हाँ लोग देख हाँ या YouTube पे आती है तो उसे करोड़ों लोग देख लेते हैं. तो वो फिल्म का भी ज्यादा एक्सपोज तभी होती है क्योंकि सिनेमा में तो इतनी ज्यादा नहीं देखी जाती. हमारे पास इतने सिनेमाज ही नहीं है कि इतने ज्यादा लोग देख सकें फिल्म को. ओके। अब somebody was just asking if you would ever get to play a negative role, would you play it or not? And I मैंने think बांदी बांदी ड्रामा मैं जो ये कहने था वाली थी। उसमें मुझे नेगेटिव ही कैरेक्टर था तो बहुत नेगेटिव था. एक सिंधी वडेरे का था और वो बड़ा नेगेटिव इंसान होता है जिसके लिए और आपको बड़ा अवार्ड भी मिला क्लीशे है। टाइप का. हाँ जी उसके लिए मुझे अवार्ड भी मिला. और अभी जो मैं कर रहा हूँ झूठी में वो भी थोड़ा ग्रे शेड में ही है वो ओके और थोड़ा इस तरह का बंदा ही है तो वो भी नॉट नेगेटिव मगर थोड़ा ग्रे है वो. अभी मैं ज्यादा बता नहीं सकता. अभी कल भी मैंने कोई इसीलिए आई डिडंट टच दैट टॉपिक बिकॉज आप कल आई थिंक आप कल किसी के साथ लाइव थे एंड समबडी वाज टॉकिंग अबाउट इट तो आपने कहा नहीं वो झूठी इज नॉट अंडर डिस्कशन तो मैंने कहा हाँ लेट्स नॉट टॉक अबाउट वो दैट। था ये कि मैंने बेवकूफी में वो झूठी का जो अगला वो था एक बड़ा क्या कहते हैं उसे इम्पोर्टेंट प्लॉट एक बात ट्विस्ट थी झूठी. हाँ वो मैंने बता दी मासूमियत में तो ओह वो फिर मैं कोई आप बातें पूछेंगे ना मैं आपको साथ बता दूंगा तो वो अच्छी बात नहीं है. फिर हो जाएगा वो बाद में फिर मुझे नाइस। डांट पड़ती है. उस दिन हम लोग बैठे थे सारे दोस्त तो वो एक उसमें से एक दोस्त थी वो पूछ रही थी कि यार वो ड्रामा में देख रही हूँ तो बड़ा अच्छा जा रहा है तो मैंने कहा हाँ उसमें भी देखना आगे ये भी होगा. तो वो कहती आपने तो मुझे सारा बता दिया तो अब मैं देख के क्या करूंगी. तो एक रहा मुझे बाद में कोनिया मार रही है यार तुम क्या कर रहे हो एक बंदी ड्रामा देख रही है तो मुझे बता रहे हो तो वो मेरे मुंह से निकल जाता है. सो यासिर, एक्टिंग होस्टिंग सब चीजों की बात हो गई है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो प्रॉपर एक्टिंग को स्टडी कर रहे हैं एंड वो लोग कोर्सेज ले रहे हैं और वो लोग मतलब एक्टिंग को के लिए यू नो टाइम निकालना स्पेशली बिल्कुल इनिशियल स्टेजेस में जब आप सीख रहे होते हैं बहुत मुश्किल होता है बिकॉज यू ऑल्सो डोंट गेट अ लॉट ऑफ मनी आउट ऑफ इट। सो व्हाट वुड यू वांट टू से टू ऑल दोस पीपल हु वांट टू परस्यू एक्टिंग इन द फ्यूचर और खासतौर पे वो लोग जो लोगों को जानते नहीं है इंडस्ट्री में जो अपना
you know, breakthrough dekhna cha rahe hain sath, like, what would you want to say to them? यार मैंने तो एक्टिंग नहीं सीखी है लेकिन आई डोंट नो कि वो क्या एक्सपीरियंस होता है एक्टिंग सीख के, लेकिन आई एम श्योर अच्छा होता होगा. बहुत सारे ऐसे ट्रेन्ड एक्टर्स हैं जिनको मैं जानता हूँ, बहुत अच्छे हैं वो, तो एक्टिंग जरूर सीखे. अगर कोई अच्छा आपको सिखाने वाला मिल गया है तो ये जरूर देख लें कि जो आपका टीचर है, जो आपको सिखा रहा है, वो उस वक्त क्लास में तो बहुत अच्छी एक्टिंग कर रहा है, लेकिन उसने किया हुआ क्या है, उसने खुद उसका एक्सपीरियंस किया, उसका एक्सपोजर कितना है. अगर तो उसने खुद 3-4 ड्रामे किए हैं और एक जगह से पढ़ा है और आपको वो पढ़ा रहा है एक्टिंग, और उसका एक्सपीरियंस ही नहीं है, उसे पता ही नहीं है कि बेसिकली एक्सपीरियंस से भी ज्यादा उसका एक्सपोजर नहीं है, उसका दिमाग खुद नहीं खुला हुआ कि कहाँ इस वक्त एक्टिंग कहाँ पहुंच चुकी है, तो वो फिर आपको क्या सिखाएगा. वो आपको पुराने कुछ लॉज सिखा देगा एक्टिंग के और कुछ भी नहीं सिखा पाएगा. तो मेरे ख्याल में सीखें तो जरूर, लेकिन एक और तरीका है जिससे एक्टिंग आती है, वो ये कि आप अच्छे एक्टर्स को देखें. क्रिकेट के बारे में भी कहा जाता है, आप अगर अच्छे क्रिकेटर्स को खेलते हुए देखें ना तो आपको आप बड़ा कुछ सीखते हैं उससे. तो वो अच्छे एक्टर्स को अगर आप देखें तो आप बड़ा कुछ सीखेंगे उनसे. हमारे पुराने बहुत सारे ऐसे एक्टर्स हैं पीटीवी के, जिनकी अगर आप अब वो पीटीवी के ड्रामे उठाकर अगर लड़कियां शहनाज शेख के ड्रामे देखें, या आदमी जो है वो फिरदौस जमाल या क्या नाम है सरदी खयाम सरदी के ड्रामे, या कवि साहब के ड्रामे देखें, या आबिद अली साहब का ड्रामा देखें पुराना, तो वो आपको अंदाजा होगा कि एक्टिंग है क्या. इतने बड़े बड़े मोनोलॉग इतने ज्यादा एक्सप्रेशन के साथ आप कैसे डिलीवर कर सकते हैं, तो वो बड़ा उससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है. मेरी तो शायद सारी ट्रेनिंग ही पीटीवी की है. हमारे भाई का वो था सीडी शॉप थी, तो हमने सारे जितने ये ड्रामे थे पीटीवी के पुराने वो देखे हुए हैं वीएचएस और सीडीज पे, और इसी तरह सारी मूवीज देखी हुई है मैंने, बॉलीवुड लॉलीवुड हॉलीवुड सब देखी हुई है. तो मुझे बहुत मैंने एक्टिंग देखी है, मतलब दिलीप कुमार से लेके और मालिन ब्रेंडो और क्या नाम है पाकिस्तानी मोहम्मद अली साहब और मजीद मुराद और इन सब की फिल्में देखी हुई हैं. तो वो आपको आइडिया होता है फिर से कि किस दौर में क्या एक्टिंग चल रही थी और उसमें रहते हुए कौन अच्छे एक्टर्स थे जो उस वक्त भी अच्छी एक्टिंग कर रहे थे. होता है ना कि आप कई पुरानी देखते हैं और आप कहते हैं यार ये कितनी आज की एक्टिंग कर रहा है, तो वो लोग थे जो वक्त से आगे का काम कर रहे थे, उस टाइम से आगे का काम कर रहे थे. अभी भी कई लोग ऐसे एक्टर्स होते हैं जो आज से भी आगे का की चीज बना देते हैं. कई ऐसे ड्रामाज या फिल्म्स होती हैं जो आप अभी देखेंगे तो आपको सिर्फ कुछ लोगों को समझ आती है वो फिल्म, वो कहते हैं यार ये, बाकी लोग कहते हैं बकवास है, और एक आध बंदा होता है वो कहता है यार ये अच्छी फिल्म थी, और बाद में वो फिल्म कल्ट बन जाती है. तो यही होता है कि आप आगे का काम कर जाते हैं, तो काफी कुछ आपको देखने में देखने से सीखने को मिलता है, तो देखता रहना चाहिए. Thank you, Yasir. I've taken a half an hour of your time, but thank you so much for coming live. And khatam karne se pehle main ek baat bolungi. You put out a statement a few days ago saying ke wo jo log donations kar rahe hote and they take pictures and all. And I completely agree with that statement of yours. Because aisa nahi hona chahiye. I don't think this is what donations are about. Hum log charity ka essence bilkul bhool gaye hain. But yes, I am in full support of you and thank you for putting that statement out and thank you for giving me your time, Yasir. थैंक यू मुश्क, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, और इसी तरह आप लोगों को एंटरटेन करते रहिए और खुश रहिए, ख्याल रखिए. थैंक यू, टेक केयर यासिर, लवली मीटिंग, बाय. सो एवरीबॉडी, दैट वाज यासिर हुसैन. हमने बहुत मजे की बातें की हैं. यासिर इज वेरी मल्टी टैलेंटेड. वी स्पोक अबाउट एक्टिंग, वी स्पोक अबाउट राइटिंग, वी स्पोक अबाउट होस्टिंग, वी स्पोक अबाउट हिज जर्नी. For tomorrow, I have a very, very special guest. He is a very dear friend of mine. I love working with him. As a matter of fact, he's one of those people jinke saath maine bahut zyada apna modeling ka kaam kiya hai. And I also wanted to bring him in because what I wanted to achieve through this channel was ke, you know, actors or fashion ke ilawa, un logon se bhi baat ki jaye who are such an essential part of our industry, but we don't get to see much of them in our photos and in our videos. So my guest for tomorrow is Hashim Ali. He is
one of the best art directors in the country right now. He has worked with the top brands of the country, done shoots abroad in Karachi, in the most difficult places of this country, in deserts, in the cold, in the heat, and I absolutely love him. We are going to talk to Hashim Ali tomorrow about his journey as an art director, and hum unse poochenge what else he has been up to during the lockdown. Thank you so much everybody for coming in. And jin logon ne messages kiye hain, who have sent in so much love and support, thank you so much. We are down to we are done with 13 episodes everybody, and mujhe lag rahi, and I mean I'm very very surprised that we've done 13 really amazing episodes. And yeah, I'll see you all tomorrow at 9 p.m. with Hashim Ali on After Hours with Mushk. Bye everybody, take care. Stay